एक कच्चा आलू ले लेंगे, उसको हम छील लेंगे। छीलने के बाद उसको ग्रेट कर लेंगे। ग्रेट करने के बाद उसको हम धो लेंगे। धोने के बाद एक बाउल में 1 कटोरी बेसन ले लेंगे। प्याज, हरी मिर्च और वो आलू डाल लेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे हल्दी, गरम मसाला, धनिया पाउडर, अजवाइन डालेंगे। 1 चम्मच हम इसमें नमक डाल लेंगे। काली मिर्च पाउडर डालेंगे। हरा धनिया भी काट के हम इसमें डाल लेंगे। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका बैटर बना के, गाढ़ा बैटर बना के तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें पनीर कद्दूकस करके डाल लेंगे। पैन में हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और बैटर डाल लेंगे। डाल के चम्मच से ही फैला लेंगे। नीचे सीखने के बाद इसको पलट लेंगे। दोनों तरफ से हम बढ़िया इसको सेक लेंगे। ये देखिए। और सुबह की जल्दबाजी में फटाफट हमारा 5 मिनट में हेल्दी टेस्टी टिफ़िन नाश्ता बनके तैयार है।